सबसे पहला जो बड़ा रीज़न होता है वो है एलर्जी। एलर्जी आपको मुख्तलिफ़ किस्म की हो सकती है। आपको डस्ट की एलर्जी हो सकती है, आपको गर्द गुबार से एलर्जी हो सकती है, आपको धुएँ से एलर्जी हो सकती है, इवन कि आपको फूड से एलर्जी हो सकती है। कुछ ऐसे सर्टन फूड्स भी होते हैं, कुछ ऐसे खाने भी होते हैं जिनको अगर आप खाएंगे तब भी आपको एलर्जी हो सकती है, जिनके बारे में हम डिटेल में दूसरी वीडियो में बात करेंगे। अब अगर आपको एलर्जी का सामना है तो आपने सबसे पहले अपने ऊपर सोचना है कि मुझे एलर्जी किस चीज़ से होती है। अगर आपको डस्ट एलर्जी है, आपको पोलन एलर्जी है, तो आपने कोशिश करनी है कि इन चीज़ों से ख़ुद को बचाना है। आपने मास्क का इस्तेमाल करना है, ऐसी जगहों पे नहीं जाना जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्द गुबार पाई जाती है।